जी आज हमारे घर पे नई वॉशिंग मशीन आई है। कल पुरानी मशीन से मेरी घरवाली को करंट लग गया था। मैंने कल ही उसको कबाड़े में दे दिया करंट लगते ही, और नई मशीन ले ली मैंने। और अभी आई है, पैकिंग निकाल रहे हैं, अभी दिखाता हूँ। बहुत बढ़िया नई मशीन लेकर आया हूँ, नई न्यू ब्रांड क्रोमा से। जब ओपनिंग करो मशीन की, किसी को मैं परेशान नहीं देख सकता अपने घर में। बच्चों को करंट लग जाए, कुछ हादसा हो जाए, क्या कर सकते हैं। इसलिए मैंने तुरंत फेंक दिया उसको कबाड़े पर, नहीं लेकर आ गया मैं।